असाध्य वीणा। आ गए प्रियंबद केश कंबली गुफा गेह। आ गए प्रियंबद केश कंबली गुफा गेह। राजा ने आसन दिया, कहा कृतकृत्य हुआ मैं तात, पधारे आप। भरोसा है अब मुझको, साध आज मेरे जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का गण दौड़े, लाए असाध्य वीणा। साधक के आगे रख उसको हट गए। सभा की उत्सुक आंखें एक बार वीणा को लख टिक गईं प्रियंबद के चेहरे पर। यह वीणा उत्तराखंड के गिरि प्रांतर से घने वनों में जहां तपस्या करते हैं व्रतचारी, बहुत समय पहले आई थी। पूरा तो इतिहास न जान सके हम, किंतु सुना है वज्रकीर्ति ने मंत्रपूत जिस अति प्राचीन किरीटी तरु से इसे गढ़ा था, उसके कानों में हिम शिखर रहस्य कहा करते थे। अपने कंधों पर बादल सोते थे, उसकी करिशुंडों सी डालें हिम वर्षा से पूरे वन यूथों का कर लेती थीं परित्राण। कोटर में भालू बसते थे, केहरी उसके वलकल से कंधे खुजलाने आते थे। और सुना है जड़ उसकी जा पहुंची थी पाताल लोक। उसकी गंध प्रवण शीतलता से फण टिका नाग वासुकी सोता था। उसी किरीटी तरु से वज्रकीर्ति ने सारा जीवन इसे गढ़ा। हठ साधना यही थी उस साधक की, वीणा पूरी हुई साथ साथ साधना, साथ ही जीवन लीला। राजा रुके, सांस लंबी लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत, सबकी विद्या हो गई अकारथ दर्प चूर। कोई ज्ञानी गुणी आज तक इसे न साध सका। अब यह असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई। पर मेरा अब भी है विश्वास, कृच्छ तप वज्र कीर्ति का व्यर्थ नहीं था। वीणा बोलेगी अवश्य, पर तभी इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। तात प्रियंबद लो यह सम्मुख रही तुम्हारे वज्र कीर्ति की वीणा। यह मैं, यह रानी भरी सभा, यह सब उदग्र पर्युत्सुक जनमात्र प्रतीक्षमाण। केश कंबली गुफा गेह ने खोला कंबल, धरती पर चुपचाप बिछाया। वीणा उस पर रख पलक मूंद कर प्राण खींच करके प्रणाम, अस्पर्श छुअन से छुए तार। धीरे बोला, राजन पर मैं तो कलावंत हूँ नहीं, शिष्य साधक हूँ, जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी। वज्रकीर्ति प्राचीन किरीटी तरु अभिमंत्रित वीणा, ध्यान मात्र इनका तो गदगद विह्वल कर देने वाला है। चुप हो गया प्रियंबद, सभा भी मौन हो रही। वाद्य उठा, साधक ने गोद रख लिया। धीरे धीरे झुक उस पर तारों पर मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी। अरे प्रियंबद क्या सोता है? केश कंबली अथवा होकर पराभूत झुक गया वाद्य पर। वीणा सचमुच क्या है असाध्य। पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियंबद साध रहा था वीणा, नहीं स्वयं अपने को शोध रहा था। सघन निबिड़ में वह अपने को सौंप रहा था उसी किरीटी तरु को,
कौन प्रियंबद है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कारुवाद्य के सम्मुख आवे। कौन बजावे यह वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही। भूल गया था केश कंबली राजसभा को, कंबल पर अभिमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था, जिसमें साक्षी के आगे था जीवित वही किरीटी तरु, जिसकी जड़ वासुकी के फण पर थी आधारित, जिसके कंधों पर बादल सोते थे और कान में जिसके हिमगिरि कहते थे अपने रहस्य। संबोधित कर उस तरु को करता था नीरव एकालाप प्रियंबद। ओ विशाल तरु, शत सहस्र पल्लवन पतझरों ने जिसका नित रूप समारा, कितनी बरसातों कितने खद्योतों ने आरती उतारी। दिन भौरे कर गए गुंजरित, रातों में झिल्ली ने अनथक मंगल गान सुनाए। सांझ सवेरे अनगिन अनचीन्हे खगकुल की मोद भरी क्रीड़ा का कली डाली डाली को कपा गई। ओ दीर्घकाय, ओ पूरे झारखंड के अग्रज, तात सखा गुरु आश्रय त्राता महच्छाय। ओ व्याकुल मुखरित वन ध्वनियों के वृंदगान के मूर्त रूप, मैं तुझे सुनूं देखूं ध्याऊं अनिमेष, स्तब्ध संयत संयुत निर्वाक। कहाँ साहस पाऊं छू सकूं तुझे, तेरी काया को छेद बांध कर रची गई वीणा को किस स्पर्धा से हाथ करें आघात। छीनने को तारों से एक चोट में वह संचित संगीत, जिसे रचने में स्वयं न जाने कितनों के स्पंदित प्राण रच गए। नहीं नहीं, वीणा यह मेरी गोद रखी है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोदी बैठा मोद भरा बालक हूँ। ओ तरुतात संभाल मुझे, मेरी हर किलक पुलक में डूब जाए। मैं सुनूं गुनूं विस्मय से भर आंखूं, तेरे अनुभव का एक एक अंतस्वर। तेरे दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन्मय गातू, तेरी लय पर मेरी सांसें भरें पुरें रीतें विश्रांति पाएं। गातू यह वीणा रखी है तेरा अंग अपंग, किंतु अंगी तू अक्षत आत्मभरित रसविद तू गा। मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा स्मृतिका श्रुतिका, तू गा तू गा तू गा तू गा। हाँ, मुझे स्मरण है बदली कौंध पत्तियों पर वर्षा बूंदों की पटपट, घनी रात में महुए का चुपचाप टपकना, चौके खग शावक की चिहुक, शिलाओं को दुलराते वन झरने के द्रुत लहरीले जल का कल निनाद, कोहरे में छन कर आती पर्वती गांव के उत्सव ढोलक की थाप, गडरिये की अनमनी बांसुरी, कठफोड़े का ठेका, फुलसुंघनी की आतुर फुरकन, ओस बूंद की ढरकन इतनी कोमल तरल कि झरते झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। भरे शरद के ताल, लहरियों की सरसर ध्वनि, कूंजों का क्रेंकार, कांद लंबी टिटिभ की, पंख युक्त सायक सी हंस बला का, चीड़ वनों में गंध अंध उन्मद पतंग की जहां तहां टकराहट, जलप्रपात का प्लुत एक स्वर, झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झंकार पुकारों की यति में संस्कृति की सांय सांय।
हाँ, मुझे स्मरण है, दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाढ़, हाथियों का मानो चिंगाड़ रहा हो यूथ। घर घराहट चढ़ती बहिया की, रेतीले कगार का गिरना छप छड़ाप, झंझा की फुफकार, तप्त पेड़ों का अररा कर टूट टूट कर गिरना, ओले की कर्री चपत, जमे पाले से तनी कटारी सी सूखी घासों की टूटन, ऐंठी मिट्टी का स्निग्ध घाम में धीरे धीरे रिसना, हिम तुषार के फाहे धरती के घावों को सहलाते चुपचाप, घाटियों में भरती गिरती चट्टानों की गूंज, कांपती मंद्र गूंज अनुगूंज, सांस खोई सी धीरे धीरे नीरव। मुझे स्मरण है, हरी तलहटी में छोटे पेड़ों की ओट ताल पर बंधे समय, वन पशुओं की नानाविध आतुर तृप्त पुकारें, गर्जन, घुरघुर, चीख, भूख, हुक्का, चिचियाहट, कमल कुमुद पत्रों पर चोर पैर द्रुत धावित जल पंछी की चाप, थाप दादुर की चकित छलांगों की, पंथी के घोड़े की टाप अधीर, अचंचल धीर धाप भैंसों के भारी खुर की। मुझे स्मरण है, उझक क्षितिज से किरण भोर की पहली जब तकती है ओस बूंद को, उस क्षण की सहसा चौंकी सी सिहरन, और दोपहरी में जब घास फूल अनदेखे खिल जाते हैं, मधुमाखियां असंख्य झूमती करती हैं गुंजार, उस लंबे बिल में क्षण का तंद्रालस ठहराव, और सांझ को जब तारों की तरल कपकपी स्पर्शहीन झरती है, मानो नभ में तरल नयन ठिठकी निस्संख्य सवत्सा युवती माताओं के आशीर्वाद, उस संधि निमिष की पुलकन लीयमान। मुझे स्मरण है, और चित्र प्रत्येक स्तब्ध विजड़ित करता है मुझको, सुनता हूँ मैं पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको, मुझसे सोख वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूँ। मुझे स्मरण है, पर मुझको मैं भूल गया हूँ, सुनता हूँ मैं पर मैं मुझसे परे शब्द में लीयमान। मैं नहीं नहीं, मैं कहीं नहीं, ओ रे तरु, ओ वन, ओ स्वर संभार, नादमय संस्कृति, ओ रस प्लावन, मुझे क्षमा कर भूल अकिंचनता को मेरी, मुझे ओट दे ढक ले छाले, ओ शरण्य, मेरे गूंगेपन को तेरे स्वर सागर का ज्वार डुबा ले। आ मुझे भुला, तू उतर वीण के तारों में, अपने से गा, अपने को गा, अपने खगकुल को मुखरित कर, अपनी छाया में पले मृगों की चौकड़ियों को ताल बांध, अपने छाया तप वृष्टि पवन पल्लव कुसुमन की लय पर, अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त, अपनी प्रज्ञा को वाणी दे, तू गा, तू गा, तू सन्निधि पा, तू खो, तू आ, तू हो, तू गा, तू गा। राजा जागे, समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था, कांपी थी उंगलियां, अलस अंगड़ाई लेकर मानो जाग उठी थी वीणा, किलक उठे थे स्वर शिशु। नीरव पद रखता जालिक मायावी, सधे करों से धीरे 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 डाल रहा था जाल हेम तारों का। सहसा वीणा झंझना उठी, संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघली ज्वाला सी झलक गई, रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया।
अवतरित हुआ संगीत स्वयंभू, जिसमें सोता है अखंड ब्रह्मा का मौन अशेष प्रभामय। डूब गए सब एक साथ, सब अलग अलग एकाकी पार तिरे। राजा ने अलग सुना जय देवी यशः काय वरमाल लिए गाती थी मंगल गीत, दुंदुभी दूर कहीं बजती थी। राज मुकुट सहसा हल्का हो आया था, मानो हो फूल सिरिस का। ईर्षा महदाकांक्षा द्वेष चाटुता सभी पुराने लुगड़े से झर गए। निखर आया था जीवन कांचन, धर्म भाव से जिसे निछावर वह कर देगा। रानी ने अलग सुना छटती बदली में एक कौंध कह गई, तुम्हारे ये मणिमाणिक कंठहार पट वस्त्र मेखला किंकिणी सब अंधकार के कण हैं ये। आलोक एक है प्यार अनन्य, उसी की विद्युल्लता घेरती रहती है रसभार मेघ को। थिरक उसी की छाती पर उसमें छिपकर सो जाती है आश्वस्त सहज विश्वास भरी। रानी उस एक प्यार को साधेगी। सबने भी अलग अलग संगीत सुना। इसको वह कृपा वाक्य था प्रभुओं का, उसको आतंक मुक्ति का आश्वासन। इसको वह भरी तिजोरी में सोने की खनक, उसे बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सौंधी खुदबुद। किसी एक को नई वधू की सहमी सी पायल ध्वनि, किसी दूसरे को शिशु की किलकारी। एक किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर को चहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया की। एक तीसरे को मंडी की ठेलम ठेल गाहकों की आस्पर्धा भरी बोलियां। चौथे को मंदिर की ताल युक्त घंटा ध्वनि, और पांचवें को लोहे पर सधे हथौड़े की सम चोटें, और छठे को लंगर पर कसमसा रही नौका पर लहरों की अविराम थपक। बटिया पर चमरौंधे की रुधी चाप सातवें के लिए, और आठवें को कुलिया की कटी मेड़ से बहते जल की छुलछुल। इसे गमक नट्टिन की एड़ी के घुंघरू की, उसे युद्ध का ढोल। इसे संझा गोधूली की लघु टुनटुन, उसे प्रलय का डमरुनाद। इसको जीवन की पहली अंगड़ाई, पर उसको महाजृंभ विकराल काल। सब डूबे तिरे झिपे जागे, हो रहे वशंबद स्तब्ध। इयत्ता सबकी अलग अलग जागी संधीत हुई, पा गई विलय। वीणा फिर मूक हो गई। साधु साधु राजा सिंहासन से उतरे, रानी ने अर्पित की सतलड़ी माल। जनता विह्वल कह उठी, धन्य है स्वरजित धन्य धन्य। संगीतकार वीणा को धीरे से नीचे रख ढक, मानो गोदी में सोए शिशु को पालने डालकर मुग्धा माँ हट जाए, दीठ से दुलराती उठ खड़ा हुआ। बढ़ते राजा का हाथ उठा करता आवर्जन, बोला, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया था। सुना आपने जो वह मेरा नहीं न वीणा का था, वह तो सब कुछ की तथता थी। महाशून्य वह महामौन, अविभाज्य अनाप्त अद्रवित अप्रमेय,
जो शब्दहीन सब में गाता है। नमस्कार कर मुड़ा प्रियंबद केश कंबली, लेकर कंबल गेह गुफा को चला गया। उठ गई सभा, सब अपने अपने काम लगे, युग पलट गया। प्रिय श्रोता, यूं मेरी वाणी भी मौन हुई।